بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، مڈ ٹرم سے پہلے ہم 15 سبجیکٹ اور 15 سبق جو ہیں وہ پڑھ چکے تھے. آج ہم انشاءاللہ 16 سبق سے آغاز کریں گے، اور یہ سبق بنیادی طور پر کسی بھی اسم کے حروف کی تعداد کے حوالے سے ہے، کیونکہ کوئی بھی اسم جو ہے یا تو وہ 3 حرفی ہوتا ہے اور اس میں کوئی حرف زائد نہیں ہوتا، یا پھر وہ 3 حرفی سے کچھ زائد ہوتا ہے اور اس میں کوئی حرف زائد بھی ہوتا ہے، یا پھر اسم جو ہے وہ 4 حرفی ہوگا اور چاروں کے چاروں حرف اصلی ہوں گے، یا پھر 4 حرف اصلی ہوں گے اور اس میں کوئی حرف زائد بھی ہوگا. اسی طرح بعض اسماء ایسے بھی ہوتے ہیں جو 5 حرفی ہوتے ہیں اور پانچوں کے پانچوں حروف جو ہیں وہ اصلی ہوتے ہیں، لیکن بسا اوقات 5 حرفی تو ہوتا ہے لیکن اس میں کچھ حرف زائد بھی ہوتے ہیں. تو اس اعتبار سے اس اسم جو ہے وہ 5 قسموں کے اندر تقسیم ہوتا ہے، یعنی اسماء کی 5 اقسام ہیں تعداد کے لحاظ سے. اگر تو 3 حرفی ہے اور تینوں اس کے حرف اصلی ہیں تو اس کو کہیں گے ثلاثی مجرد، اور اگر وہ 3 حرفی ہے اور اس میں کوئی حرف زائد بھی ہے تو اس کو کہیں گے ثلاثی مزید فی، اور اگر وہ 4 حرفی ہے اور چاروں کے چاروں حرف اس کے اصلی ہیں، کوئی حرف زائد نہیں ہے، تو اس کو رباعی مجرد کہا جاتا ہے. اور اگر اس میں 4 حرف اصلی کے ساتھ کوئی حرف زائد بھی آ جائے تو اس کو رباعی مزید فی کہیں گے. اسی طرح اگر کوئی 5 حرفی ہے اور پانچوں کے پانچوں حروف جو ہیں وہ اصلی ہیں تو اس کو کہا جائے گا خماسی مجرد، اور اگر 5 حرف اصلی کے ساتھ کوئی حرف زائد بھی ہے تو اس کو خماسی مزید فی کہا جائے گا. تو یہ اسم کی اقسام ہیں. اسی طرح فعل کی بھی اقسام ہیں. تو فعل جو ہے وہ کبھی 3 حرفی ہوتا ہے اور تینوں کے تینوں حرف اصلی ہوتے ہیں، اس کو ثلاثی مجرد کہا جاتا ہے. کبھی 3 حرفی ہوتا ہے لیکن 3 حرفی اصلی کے ساتھ کوئی ایک آدھ حرف جو ہے وہ زائد بھی آ جاتا ہے تو اس کو ثلاثی مزید بھی کہتے ہیں. کبھی 4 حرفی ہوگا اور پھر 4 حرفی کی بھی 2 قسمیں ہوں گی، کبھی جو ہے وہ رباعی مجرد ہوگا اور کبھی رباعی مزید فی ہوگا. تو یہ بات ذہن میں رہے کہ فعل جو ہے وہ 5 حرفی نہیں ہوتا، یعنی فعل کے 5 حروف اصلی نہیں ہوتے. 5 حروف ہو سکتے ہیں لیکن اس میں سے 4 حروف جو ہیں وہ اصلی ہوں گے اور باقی حروف جو ہیں وہ زائد ہوں گے. اور حروف اصلیہ اور حروف زائدہ کی تعریف ہم شروع میں پڑھ چکے ہیں. حروف اصلیہ وہ ہوتے ہیں جو وزن کرنے میں فا عین لام کے مقابلے میں آتے ہیں، اور حروف زائدہ وہ ہوتے ہیں جو وزن کرنے میں فا عین لام کے مقابلے میں نہ ہوں، ان سے زائد ہوں. تو یہ ہمارے سامنے 6 اقسام بن جاتی ہیں. ابھی ہم کتاب سے پڑھتے ہیں. اس سبجیکٹ کا نام رکھا ہوا ہے 6 اقسام، یعنی 6 قسمیں، اسم کی 6 قسمیں: ثلاثی مجرد، ثلاثی مزید فی، رباعی مجرد، رباعی مزید فی، اور خماسی مجرد، خماسی مزید فی. تو یہ ٹوٹل جو ہیں 6 اقسام ہیں. تو شش کا معنی ہوتا ہے 6، یہ فارسی کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. اس کے بعد آگے ہیں تعداد حروف کے لحاظ سے اسم کی قسمیں. تعداد حروف کے لحاظ سے، یعنی حروف کی تعداد کے لحاظ سے اسم کی جو قسمیں ہیں وہ بیان کی جا رہی ہیں.
तादाद हरूफ के लिहाज से इसम की बुनियादी तीन किस्में हैं, बुनियादी तौर पर तीन है और उनमें से फिर हर एक की दो दो हैं, तो ये टोटल छह किस्में बन जाएंगी। तो नंबर एक सोलासी, सोलासी कहते हैं तीन हरफी को, सलासा तो चूंकि तीन को कहा जाता है तो तीन हरफी को सोलासी कहा जाएगा। उसके बाद है रुबाई, रुबाई कहते हैं चार हरफी को, और फिर खुमासी पांच हरफी। फिर इनमें से हर एक की दो किस्में हैं, मुजर्रद और मजीद फी। मुजर्रद और मजीद फी, मुजर्रद का मतलब होता है हरूफ जायदा से खाली हो, यानी उसमें कोई हरफ जायद ना हो, और मजीद फी का मतलब यह है कि उसमें कोई हरफ जायद मौजूद हो, ज्यादा किया गया हो उसमें कोई हरफ। इस तरह से इसम की कुल छह किस्में बनती हैं। तो इसम की किस्में छह होंगी लेकिन फेल की सिर्फ चार होती हैं। तो इसम की पहली किस्म सुलासी जो है उसकी दो जो हैं, मुजर्रद और मजीद फी। तो पहली है सुलासी मुजर्रद। सुलासी मुजर्रद से मुराद वो इसम है जिसमें तीन हरूफ असली हों और कोई हरफ जायद ना हो, यानी तीन हरफ असली उसमें मौजूद हों और कोई हरफ जायद मौजूद ना हो, जैसे फल सुन पैसा, फल्स फलूस से है, पैसे को कहते हैं, जामानुन जमाना वक्त, या इस तरह इल्मुन इलम, जईदुन जैद, बकरुन बकर। तो ये सारे अस्मा वो हैं जो तीन हरफी हैं और तीनों हरूफ असली हैं और कोई हरफ जायद इसमें नहीं है, लिहाजा इसको हम कहेंगे सुलासी मुजर्रद। उसके बाद आगे दूसरी किस्म है सुलासी मजीद फी की। तो सुलासी मजीद फी जिसमें तीन हरूफ असली हों और कोई हरफ जायद भी हो, यानी तीन हरफ असली तो मौजूद हों लेकिन उन तीन के साथ कोई जायद हरफ भी मौजूद हो, जैसे जमानुन, जमानुन की बजाय जमानुन, ये फ़ाल उनके वजन पर आ जाएगा, इसमें अलिफ जायद है तो फ़ाल उनके वजन पर अलिफ जो है फा लाम के मुकाबले में नहीं है, जा जो है ये फा के मुकाबले में है, मीम जो है वो आयन के मुकाबले में है, और नून जो है ये लाम के मुकाबले में है, फ़ाल उनके वजन पर। तो जमान उनसे फ़ाल उनका वजन, तो इसमें अलिफ जो है ये ज्यादा है, ये फा आयन लाम के मुकाबले में नहीं है, लिहाजा इसको हम कहेंगे ये सुलासी मजीद फी है, ये सुलासी मजीद फी है। उसके बाद फिर आगे है रुबाई मुजर्रद। रुबाई मुजर्रद वो इस्म है जिसमें चार हरूफ असली हों और कोई हरफ जायद ना हो, जैसे जाफरुन दिरहमुन। जाफरुन ये किसी बंदे का नाम है, जाफरुन, और दिरहमुन ये चांदी का सिक्का जो है उसको दिरहम कहते हैं। तो ये चारों के चारों हरफ जो हैं ये असली हैं, लिहाजा इसको कहा जाएगा रुबाई मुजर्रद। रुबाई मजीद फी वो होता है जिसमें चार हरूफ असली हों और कोई हरफ जायद भी मौजूद हो, जैसे कंदील, फानूस या चिराग, इसमें या जो है वो जायद है, कंदील। उसके बाद आगे हैं खुमासी मुजर्रद। तो जिसमें पांच हरूफ असली हों और कोई हरफ जायद ना हो, जैसे सफर जलुन। तो सफर जलुन ये एक बही का दरख्त होता है, तो उसका नाम अरबी में सफर जलुन होता है। तो खुमासी मजीद फी जिसमें पांच हरूफ असली हों और कोई हरफ जायद भी हो, जैसे आज़रफूतुन, सफेद रंग का एक कीड़ा बामनी, इसमें वाव जायद है। तो इस्तिलाह में इन्हें शश अकसाम कहा जाता है, इस्तिलाह के अंदर इन्हें शश अकसाम कहा जाता है, यानी छह किस्में। तो बहरहाल ये तादाद हरूफ के लिहाज से है कि कोई भी इसम जो है वो इन छह किस्मों में से किसी एक किस्म में हो सकता है, यानी तीन हरफी भी हो सकता है, चार हरफी भी हो सकता है, और पांच हरफी भी हो सकता है, और फिर उसमें तीन चार पांच हरफी में
उसके तमाम हुरूफ असली भी हो सकते हैं और उनमें कोई हरफ जायद भी हो सकता है। अगर तो कोई हरफ जायद आ जाएगा तो उसको मजीद कह देंगे, मजीद फी कह देंगे, और अगर कोई भी जायद नहीं होगा तो उसको हम मुजर्रद कह देंगे। इसी तरह फेल है, उसके बाद फिर फेल की भी अकसाम है। तदादे हुरूफ के लिहाज से फेल की किस्में, तो तदादे हुरूफ के लिहाज से फेल की दो किस्में हैं, सुलासी और रुबाई, यानी फेल खुमासी नहीं होता। तो इसम की गोया के तीन किस्में हो गई, जबकि फेल की सिर्फ दो ही किस्में हैं, या तो फेल जो है वो सुलासी होगा या फिर वो रुबाई होगा। आगे जाकर फिर उसकी सुलासी की भी दो किस्में बन जाएंगी और रुबाई की भी दो किस्में बन जाएंगी। तो सुलासी और रुबाई की दो दो करके ये टोटल चार किस्में हो जाएंगी। फिर इनमें से हर एक की दो किस्में हैं, मुजर्रद और मजीद फेल। इस तरह फेल की चार किस्में बन जाती हैं, सुलासी मुजर्रद, सुलासी मजीद फी, रुबाई मुजर्रद, रुबाई मजीद फी। तो सुलासी मुजर्रद ये वो फेल है जिसमें तीनों हुरूफ असली हों और कोई हरफ जायद ना हो, जैसे दाखला, नसरा, जाराबा, खराजा, जहाबा, अकला। अक्सर अफाल जो हैं वो तीन हरफी ही हैं, बहुत सारे अफाल जो हैं अफाल की ज्यादा तादाद जो है वो तीन हरफी की है, यानी सुलासी मुजर्रद की है। उसके बाद फिर आगे है सुलासी मजीद फी, ये वो फेल है जिसमें तीन हरफ असली हों और कोई हरफ जायद भी हो, कोई हरफ जायद भी होता है इसमें, जैसे अखराजा, तो ये अक्रमा के वजन पर है, अखराजा अफाला, इनमें हमजा जो है वह जायद है। फिर आगे है रुबाई मुजर्रद, ये वो फेल है जिसमें चारों हरूफ असली हों और कोई हरफ जायद ना हो, जैसे बासरा दहरजा, बासरा दहरजा। फिर आगे रुबाई मजीद फी है, ये वो फेल है जिसमें चारों हरूफ असली हों और कोई हरफ जायद भी हो, जैसे तदहरजा, इसमें ता जायद है। तो दरअसल ये इसम और फेल की ये जो अकसाम हैं ये इसलिए बयान की गई हैं कि इनमें से हर किस्म जो है उसके फिर आगे बहुत सारे अबवाब हैं। सुलासी मुजर्रद के अबवाब हैं, फिर सुलासी मजीद फी के बाब हैं, फिर रुबाई मुजर्रद के अबवाब हैं, फिर रुबाई मजीद फी के अबवाब हैं। तो अस्मा को ज्यादा इल्मुसर्फ में डिस्कस नहीं किया जाता, अफ़ाल के ऊपर ज्यादा बहस की जाती है। तो यहाँ पर भी अफ़ाल के जो बाब हैं वो इंशाल्लाह आगे हम पढ़ेंगे कि कौन कौन से बाब हैं जो सुलासी मुजर्रद के हैं, कौन कौन से बाब हैं जो रुबाई मजीद मजरद के हैं, या कौन कौन से बाब हैं जो सलासी मजीद फी के हैं या रुबाई मजीद फी के हैं। तो सबसे पहले हम इसकी मशक को देखते हैं, मशक को हल करने के बाद फिर हम आगे अबवाब की तरफ जाएंगे, उनमें सलासी मजरद के अबवाब जो हैं वो हम इंशाल्लाह आज ही पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहला सवाल ये है, तादाद हरूफ के लिहाज से फेल की अकसाम बयान करें। तो ये हमने अभी अकसाम पढ़ी है, फेल की दो अकसाम हैं, दो बुनियादी अकसाम हैं, सुलासी और रुबाई, और फिर उनमें से हर एक की दो दो किस्में हैं, मुजर्रद और मजीद फी। तो टोटल चार बन जाती हैं, सुलासी मुजर्रद, सुलासी मजीद फी, रुबाई मुजर्रद, रुबाई मजीद फी। फिर आगे है शश अकसाम कौन सी हैं, मिसाल देकर वाजे करें, यानी छह किस्में कौन सी हैं। तो शश अकसाम से मुराद इसम की छह अकसाम हैं, सुलासी मुजर्रद, सुलासी मजीद फी, रुबाई मुजर्रद, रुबाई मजीद फी, खुमासी मुजर्रद, खुमासी मजीद फी। फिर आगे है दर्ज ज़ैल खाली जगह मुनासिब लफ्ज़ से पुर करें, तो ये जगह जो है हमने पुर करनी है। सबसे पहला जुमला ये है कि जिस कलमा में तीन हरूफ असली हूं और कोई जायद ना हो उसे सुलासी मुजर्रद कहते हैं, चूंकि तीन अरफी है और कोई जायद भी नहीं है तो वो रुबाई नहीं हो सकता, वो सुलासी ही हो सकता है, तो उसको सुलासी मुजर्रद कहते हैं, तीन अरफी असली हूं जिसमें। उसके बाद आगे सवाल ये है
जिस इस्म में पांच हरूफ असली हूं और कोई हरफ जायद भी हो। यानी पांच हरूफ असली हूं और कोई जायद भी हो। अब ये वाजह बात है, ये खुमासी बन जाएगा, और जब उसमें कोई जायद भी आ गया है तो फिर वो मजीद फी बन जाएगा। तो ये इसको कहेंगे खुमासी मजीद फी, खुमासी मजीद फी। और तीसरा सवाल ये है कि तादाद हरूफ के लिहाज से फेल की दो किस्में हैं, एक सुलासी है और एक रुबाई है। अगरचे उनमें से हर एक की फिर आगे दो दो हैं, लेकिन इब्तदाई तौर पर फेल की दो अकसाम हैं। तो ये था हमारा सबक नंबर 16, जिसके अंदर हमने इस्म की 6 अकसाम पढ़ी और उसके साथ साथ फेल की 4 अकसाम पढ़ी हैं हमने। अब फेल की जो हमने 4 अकसाम पढ़ी हैं, उनमें से पहली किस्म थी सुलासी मुजर्रद। पहली किस्म क्या थी? सुलासी मुजर्रद। तो सुलासी मुजर्रद के फिर आगे 6 बाब हैं। सुलासी मुजर्रद के 6 बाब हैं, उनमें से हर एक बाब की एक गिरदान है जो हम वक्त के साथ साथ इंशाल्लाह पढ़ेंगे। आज आपने सिर्फ इन बाबों के नाम याद करने हैं। सुलासी मुजर्रद के 6 बाब हैं, तो बाबों की निस्बत से ये बाब कैसे बने हैं? ये जो ऐन कलमा है माजी का और मुजारे का, उनके फर्क को सामने रखकर बाब बनाए गए हैं। क्योंकि बसाकत ऐसे होता है कि माजी के ऐन कलमा में जबर होती है, लेकिन मुजारे में जाकर कभी जबर आ जाती है, कभी जेर आ जाती है, और कभी पेश आ जाती है। और कभी ऐसा भी होता है कि माजी के ऐन कलमा में जेर हो तो मुजारे के ऐन कलमा में जबर आ जाती है या जेर आ जाती है, दोनों तरह आती हैं। और बसा अवकात ऐसा भी होता है कि माजी के ऐन कलमा में पेश हो तो मुजारे के ऐन कलमा में भी पेश ही आती है। तो ये गोया कि ऐसे हुआ कि अगर माजी में ऐन कलमा में जबर है तो मुजारे में तीनों इराब आ जाएंगे, माजी में ऐन कलमा में जेर है तो मुजारे में सिर्फ दो इराब आएंगे, और माजी में अगर ऐन कलमा में पेश है तो मुजारे में सिर्फ पेश ही आएगा। उस एतबार से ये सारे अबवाब जो है वो 6 बने। अब देखें, सबसे पहला बाब जो है सुलासी मुजर्रद के अबवाब, सुलासी मुजर्रद के 6 बाब हैं। पहला बाब है नसरा यनसुरु, यानी माजी का ऐन कलमा मफतू है तो मुजारे का ऐन कलमा मजमूम है। फिर जारा बयादरिबु, माजी का ऐन कलमा मफतू ही है और मुजारे का ऐन कलमा मकसूर है। पहले चौथा बाब देख लें, मफतू वाला ही, फतह याफ्ताहू, माजी का भी ऐन कलमा मफतू है और मुजारे का भी ऐन कलमा मफतू है। तो ये 3 बाब ऐसे हैं कि माजी में ऐन कलमा मफतू है लेकिन मुजारे के अंदर मफतू, मकसूर और मजमूम तीनों आ गए हैं। नासर यनसुरु, ज़रबा यज़रिबु और फतह याफ्ताहू। फिर है माजी में ऐन कलमा मकसूर आ गया तो मुजारे में ऐन कलमा मकसूर आ गया, मफतू आ गया, जैसे समिया यस्मऊ, या फिर मकसूर भी आ जाता है जैसे हासिबा या हसीबू। जबकि माजी में ऐन कलमा मजमूम हो तो मुजारे में सिर्फ मजमूम ही आता है जैसे कारुमा या क्रूम। तो ये टोटल 6 बाब हैं। नासरा यनसुरु, जाराबा यद्रिबु, समिया यस्मऊ, फताह यफ्ताहू, कारुमा यक्रुमु और हसीबा यहसिबु। उसके बाद फिर इनमें से हर बाब की एक पूरी गिरदान है। हमने पीछे जितने भी गिरदाने पढ़ी हैं वो फेल माजी मारूफ की हो, फेल माजी मजहूल की हो, माजी मनफी की हो, माजी मुस्बत की हो, फेल मुजारे मारूफ हो, मुजारे मजहूल हो, फिर लाम तकीद, बनून तकीद, सकीला हो, खफीफा हो, फिर इसी तरह फेल अमर हो, और उसके बाद अस्माए मुश्तका हूँ जैसे इसम फायल, इसम मफूल, इसमें ज़र्फ़, इसमें आला, इसमें तफजील। ये सारे के सारे अबवाब जो हैं वो सारी की सारी गिरदाने इनमें से हर बाब से आएंगी। मसलन हमने पहला बाब जो है नासरा यन शुरू है, तो ये एक हमारे पास मीज़ान है, नासरा फ़ाला यफ उलू, नासरा यन शुरू फ़ाला यफ उलू। तो इस वजन पर और भी बेशुमार अबवाब आ जाएंगे, कलिमात आ जाएंगे, जैसे दाखला या दुखुलू, वो भी इसी वजन पर आता है, खाराजा या खुरुजू, वो भी इसी वजन पर आता है,
दारा सैयद रुसु भी इसी वजन पर आता है, शाकर यश कुरु नाशर यन शुरू, तो बेशुमार अबवाब जो है वो इस वजन पर आते हैं। दूसरा वजन है फाला यफ इलू यानी जोराबा यजरिबु, ये एक मीजान है, तो इस मीजान पर बेशुमार कलिमात आते हैं जैसे गसला यगसिलु, जालम यजलिमु, खादम यखदिमु, साफ़ा यस्फिकु। तीसरा बाब है समय यस्मो, तो समय यस्मो के वजन पर भी बहुत सारे कलिमात आएंगे जैसे आलिम यालमु, शारिब यशरबु, फाहिम यफहमु, जमीन यजमनु। इससे अगला बाब है फाता यफ्तहु हमारे पास, तो इस वजन पर भी कई एक कलिमात आ जाते हैं जैसे कौता यकतऊ, जरा यजराउ, मना यमनऊ, तबख यतबखु। और फिर इसी तरह हसीबा यहसीबु है, तो इसके वजन पर नाइमा यनइमु, याबिसा यईबिसु, याइसा यईइसु। और फिर कारुम यकरुमु के वजन पर जैसे ताहुर यतहुरु, नाजुफ यनजुफु, शारुफ यशरुफु, कासुर यकसुरु। तो बेशुमार कलिमात जो हैं, इनमें से हर बाब के ऊपर बेशुमार कलिमात आते हैं क्योंकि ये सारे के सारे अबवाब सुलासी मुजर्रद के हैं और अरबी जुबान के अंदर तकरीबन 70-80% कलिमात जो हैं वो सुलासी मुजर्रद से ही ताल्लुक रखते हैं, और बहुत कम कम जो है वो कलिमात ऐसे हैं जो फिर आगे जाकर सुलासी मजीद फी या रुबाई मुजर्रद और रुबाई मजीद फी में हमारे सामने आते हैं। जी, तो आज का हमारा लेसन यही है जिसमें हमने बुनियादी तौर पर तीन चीज़ें पढ़ी हैं। पहली चीज़ हमने ये पढ़ी है कि इसम जो है उसकी तादाद हरूफ के लिहाज से 6 किस्में होती हैं, सुलासी, रुबाई और खुमासी, और फिर इनमें से हर एक के आगे दो दो किस्में हैं, सुलासी मुजर्रद, सुलासी मजीद फी, रुबाई मुजर्रद, रुबाई मजीद फी, खुमासी मुजर्रद, खुमासी मजीद फी। और फिर उसके बाद हमने फेल की 4 किस्में पढ़ी कि फेल जो है तादाद हरूफ के लिहाज से उसकी 4 किस्में होती हैं, सुलासी और रुबाई, और फिर सुलासी की आगे दो हैं और रुबाई की फिर आगे दो हैं, सुलासी मुजर्रद और रुबाई मुजर्रद। और उसके बाद हमने फेल की जो 4 अकसाम थी उनमें से जो पहली किस्म थी सुलासी मुजर्रद, उसके हमने 6 बाब पढ़े हैं। तो ये बाब जो है आपने याद करने हैं, इसी तरह आपने तरतीब से सुनाने हैं, नसर यनसुरु, ज़रा बयादरिबु, सामिया यस्मा, फतह यफ्तहु, करुम यकरुम, हसिबा यहसिबु। तो ये बाबों के नाम जो हैं ये आपने याद करने हैं। ये नाम दरअसल ये मीज़ान है, तराजू हैं, और इनमें से हर एक के तराजू के ऊपर जो है वो कई कई कलिमात जो हैं वो आते हैं जो पढ़े जाते हैं। तो ये तराजू अच्छी तरह से याद करने हैं, उसके बाद इंशाल्लाह हम इनकी किरदाने पढ़ेंगे। तो अब अगर किसी के जहन में कोई क्वेश्चन है हमारे आज के लेसन से मुताल्लिक, तो एक तो आप क्वेश्चन कर सकते हैं और दूसरा अगर किसी की असाइनमेंट या तदरीस रहती है तो आप वो भी कर सकते हैं। अस्सलाम जी, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। जी सर, मेरा क्वेश्चन है जी सर, जी हमने पढ़ा था ना जो हरूफ असलिया होते हैं वो फा ऐन लाम के वजन पे आते हैं और जो इसके अलावा होंगे वो जायदा होंगे, जी तो यहाँ पर हमने कहा कि जो मतलब जो रुबाई मुजर्रद है उसमें 4 हरूफ जो है वो असली होंगे जी और अगर रुबाई मजीद फी होगा तो उसमें यानी 4 के अलावा जो आएंगे, तो 4 हरूफ असली कैसे हो सकते हैं? फा ऐन लाम तो सिर्फ 3 है, मतलब 3 हरूफ वो है, हमने पीछे और पढ़ा था असलिया तो कि सिर्फ वजन तीन ही के होते। अंदर, जी आपको वही बताने लगा हूं, हमने ये पढ़ा था कि वजन जी में कई दफा लाम जो है वो 2 दफा आ जाता है, तो लाम अगर 2 दफा आए तो वो भी हरफ असली ही करार पाएगा, ये नहीं है कि उसको हम जायद कहेंगे, मसाव का 3 दफा भी आ जाता है। तो ये मिजान सरफी पेज नंबर 11 पे आपने पढ़ा होगा कि सुलासी मुजर्रद का वजन होता है फाला, ठीक है, और रुबाई मुजर्रद का वजन होता है फाला, यानी 2 दफा लाम आएगा, तो ये 2 दफा जो लाम है ये दोनों ही असली करार पाएंगे। और फिर खुमासी का वजन था फाला, यानी 3 दफा लाम आएगा। तो ये जब हम इसके औजान पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह उसके अंदर आपको नजर आएगा कि जहां पर 3 हरफे असली हैं वहां 1 लाम है, जहां पे 4 हरफे असली हैं वहां पे 2 लाम है, और जहां पे 5 हरफे असली हैं वहां पे 3 लाम है। तो वो वजन के अंदर ही लाम जो है वो जायद बार आ जाता है, ज्यादा बार आ जाता है।
जी बात समझ आ गई जी है। ठीक है जी सर। चले जी, और किसी के जहन में कोई क्वेश्चन? जी सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। सर ये जो हमारे फेल की चार किस्में बन रही हैं, जी ये चारों अकसाम सर हमने फेल माजी का पहले सीखे को देखना है उसके हिसाब से हैं। जी जी फेल माजी के पहले सीगे को देखते हैं और उसके बाद फिर आगे सीगे बनते जाते हैं, लेकिन देखना आपने फेल माजी के पहले सीगे को ही है। फेल माजी का जी सर पहला ठीक सीगा है जो है वो आपको बताएगा कि ये तीन अरफी है, चार अरफी है, इसमें कोई हरफ जायद है या सारे ही असली हैं, ये आपको फेल माजी के पहले सीगे से पता चलेगा। लेकिन सर ये जो रुबाई मजीद फी में वो मिसाल दी हुई है, ये तदा राजा, ये ता जो है ये मुजारे वाला ता या उसके अलावा है? ये फेल का अपना हिस्सा है, फेल माजी का है, ये तफाल आला के वजन पर आता है। अच्छा ये मुजारे वाला नहीं है, हाँ, अगर ठीक है इसका सर। जब हम बनाएंगे ना फेल मुजारे तो वो बन जाएगा यता दाहरा जो। ठीक हो गया सर, हाँ ठीक, जी जजाकल्लाह सर, जी शुक्रिया सर। जी और किसी के पास कोई क्वेश्चन? आप में से तदरीस किस किस की रहती है? मेरे पास जो लिस्ट है तदरीस वालों की, उसमें 11 लोग हैं, जबकि यहाँ पर मौजूद जो हैं वो 14 हैं। जी मैं अभी देखता हूँ कौन बंदा रहता है। हाँ जी, सिद्दीक राजा साहब, एक तो आप रहते हैं, इसी तरह हमना जिया, हमना जिया का हो गया है, इनका हो गया फज्जाद कैयान। हाँ जी, फज्जाद कैयान, आपकी नहीं हुई अभी तक। सर मेरे असल में अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम, आपकी असाइनमेंट तैयार हो ऐसे गई मेरे है? चूंकि वो इम्तहान एग्जाम, सर मैंने नहीं तैयार की, मेरे एग्जाम चल रहे थे मैं एजुकेशन के, में उसकी वजह से मेरे वो नहीं तैयार हो सकी। तो आप फिर नहीं ये करना चाहते? ये 20 नंबर का प्रोजेक्ट है, 10 नंबर की मैं नहीं असाइनमेंट करूंगा है और इंशाल्लाह, 10 नंबर की तदरीस नहीं है। मैं, नहीं मैं करूंगा सर, क्योंकि अब मैं फ्री हूँ, अब इंशाल्लाह करना है मैं। तो कोशिश करें 1-2 हफ्तों के अंदर अंदर फौरी फौरी कर लें, ज्यादा लेट ना करें। मैं कर लूंगा, हाँ, नहीं मैं और इंशाल्लाह जरूर शाहिद साहब, करूंगा आप सर। शाहिद अहमद, अच्छा आप क्या हो गए? डॉक्टर अमानुल्लाह साहब आपका रहता है? जी उस्ताद मैं करूंगा, हाँ, बता बता आप भी कोशिश कल मेरा करें था प्रोग्राम, जितना जल्दी हो सकता मैं है। जी, जी लाइव पर पहुंचा। हाँ जी, तो आप लोगों ने इस तरह करना है, क्योंकि मिड टर्म में भी आप बिजी रहे होंगे और आपने उम्मीद है कि सब पीछे से रिवाइज किया होगा, लेकिन अब भी साथ साथ रिवीजन जारी रखनी है, तो कल पीछे से भी एक दफा हल्की फुल्की रिवीजन करके आए, ताकि आगे जो है हम आसानी से पढ़ सकें। जी, अर्शिया यासमीन, आपकी भी ना असाइनमेंट आई है और ना ही आपने तदरीस की है। जी, तुबा, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम जी सर सलाम। मेरा एक क्वेश्चन है पीछे से। सर जी हमने पढ़ा था इसम तफजील में, अगर सलासी मुजरद से ना आए, मतलब यानी उससे तीन हरफी से ज्यादा हो, तो फिर वो मफूल के, इसम मफूल के वजन पे आता है, मतलब जैसे हम वहां पर बनाते हैं। तो सर इसम मफूल में तो हम मतलब वो देखते हैं ना कि यानी मुजक्कर मुअन्नस और वो यानी उसमें वाहिद जमा और तस्निया ये भी आ जाता है, लेकिन इसम तफजील में तो हमें इसकी जरूरत नहीं होती। तो इसम तफजील आता ही नहीं है। हाँ, ओ सॉरी इसम जर्फ, सॉरी ये सिर्फ जी। तो सर इसम जर्फ में भी तो हमें जरूरत नहीं होती, क्योंकि वो तो जगह और वक्त को बताता है, और जगह और वक्त का मुजक्कर मुअन्नस या वाहिद तस्निया जमा होने से तो कोई ताल्लुक नहीं है। तो फिर ये बात समझ भी नहीं आई मुझे। वाहिद तस्निया जमा तो है ना, ये जो हमने नीचे गिरदान पढ़ी है उसमें चार चार सीगे जी पढ़े जी हैं जी हमने सॉरी जी इसमें जी जर्फ के, सॉरी लेकिन मुजक्कर उसके मुअन्नस की अंदर बात कोई कर रही हूँ। मुअन्नस का
मुअन्नस का कोई नहीं है, सारे मुज़क्कर ही हैं। जी सर, मैं ये बात कर रही हूँ कि हमने ये कहा था ना कि तीन हरफी से जायद जब होंगे तो वो इसम मफूल के वजन पे आएगा, और जी इसम मफूल में वाहिद जमा और तस्निया ये भी था, मुजक्कर मुअन्नस भी थे, लेकिन यहाँ पर चले वाहिद तस्निया जमा तो होगा लेकिन मुजक्कर मुअन्नस तो नहीं नहीं, होगा उसमें इसम सिर्फ जरफ वाहिद में। का सीगा ही आएगा, बाकी सीगे नहीं आएंगे। वाहिद का सीगा ही आएगा, बाकी नहीं आएंगे। जी ठीक है। जी, ये जो यहाँ पर किरदार हमने बनाई हुई है ना, ये सिर्फ मफ़ालुन और मफ़ेलुन के वजन पर है। जी हाँ, वो तो मैंने वैसे आपको समझाने के लिए इसे मफ़ूल का बता दिया था, वरना यहाँ तो इसे मफ़ूल का नाम नहीं लिखा हुआ, यहाँ सिर्फ इतना ही लिखा हुआ है कि आप अलामते मुजारे को गिरा कर उसकी जगह पे मीम मज़मूम लगा दें और ऐने कलमा को सर मफ़ूल कर दें। जी हाँ, तो वो मैंने समझाने के लिए कह दिया था कि जिस तरह इसे मफ़ूल का सीगा बन जाता है, वैसे इसमें ज़रब का जी सीगा बन जाएगा। तो ये अच्छा सही, वाहिद का मुझे ही लगा शायद सारी आएगा। गिरदानी उसी पे आएगी। जी जी नहीं ठीक नहीं है सर, सारी गिरदानी होगी उसके वजन पर। जी ठीक है सर, जजाकुमुल्लाह। जी, और किसी के पास कोई क्वेश्चन या और कोई चीज? अब कल जो है, कल इंशाल्लाह मैं सबसे पहले तो आपसे ये पूरे दोनों चैप्टर जो है वो सुनूंगा। कोशिश किया करें कि सब लोग जो हैं अपनी हाजिरी को एक तो पाबंदी के साथ यकीनी बनाएं, और क्लास के शुरू से ही क्लास में हाजिर हो जाया करें। बहुत सारे लोग जो हैं वो क्लास के स्टार्ट में कोई 5-10 मिनट जो हैं वो होते नहीं है, ताकि सबक ना सुनाना पड़े। सबक जो शौक से सुनाना चाहिए, क्योंकि ग्रामर एक ऐसी चीज़ है कि जितना आप इसको सुनाएंगे और दूसरे सुनाने वालों का सुनेंगे, उतना ही आपको इसमें पुख्तगी पैदा होगी। तो शौक के साथ, जज्बे के साथ, लगन के साथ जो है, 5 बजे जो ही लिंक आए फौरी तौर पर सारे ज्वाइन कर लिया करें, और अपनी हाजिरी जो है उसको यकीनी बनाएं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फ़वाद जो है वो हासिल हो सके। तो कल मैं बता रहा हूँ कि सर सबसे पहले जो है इंशाल्लाह ये मैं दोनों चैप्टर सुनूंगा, और उसके बाद फिर हम इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे। जी, सर कौन फैसल से दो मजीद प्लीज साहब, फैसल सर मजीद कौन साहब, से दो प्लीज सर कौन से दो प्लीज जो आप कल बता रहे हैं। जो हमने आज दोनों पढ़े हैं, आपने नहीं जी सर, पढ़े? जी सर, जी बिल्कुल श्योर सर, पढ़े हैं, बिल्कुल पढ़े हैं। शश वाला जो, और मतलब जो ना, हाँ, और यानी तादाद हरूफ के लिहाज से इसम की अकसाम और फेल की अकसाम, जी और जी इसी जी चार तरह और छः। हाँ सुलासी मुजर्रद के 6 अबवाब। जी ये सर, जी सर, हाँ पक्की, जी सर, जैसे वो कहते हैं जी ना, रट्टा लगा होना चाहिए इनको। सर, जी सर, इंशाल्लाह सर, जी सर, थैंक सर, थैंक सर। चलें, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।